ध्यान से सुनिएगा। ये आवाज में दो अक्षर है और दो अक्षर मिलकर एक आवाज देते हैं। इसको अगर आप अर पढ़ेंगे तो आपका स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होगा और रीडिंग बहुत फास्ट होगा। दो अक्षर एक आवाज अर, तो इसे पढ़ेंगे कैसे, आइए जानते हैं। ह अर हर, स ई ल व अर सिल्वर, ल त अर लेटर, र ई